हे गाइस, माय नेम इज सतीश और आप देख रहे हो सैडज़ोमैक अनबॉक्सिंग। तो आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक और टेक्नो का आईफोन जो कि है टेक्नो कैमोन i2x। तो कुछ तरीके से आपको बॉक्स मिल जाएगा टेक्नो की ब्रांडिंग के साथ, और इसमें वन टाइम रिप्लेसमेंट वारंटी मिल जाती है स्क्रीन की 1 साल के अंदर। उसके नीचे आपको डिज़ाइन दिख जाएगा, नॉच डिस्प्ले के साथ ही फ़ोन आता है। कैमोन i2x की ब्रांडिंग है, देख लीजिए, नॉच डिस्प्ले और 16 मेगापिक्सल का इसका फ्रंट कैमरा है। तो किस तरीके से आपको सिंपल सा बॉक्स मिल जाता है। बॉक्स से लेफ्ट साइड में आप देख लीजिए सारी डिटेल्स मेंशन है, जैसे कि इसमें 13+5 का ड्यूल कैमरा सेटअप है, बैक साइड में 16 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है, 6.2 इंच की IPS LCD डिस्प्ले दी हुई है, 64 GB और 4 GB रोम वाला वेरिएंट है हमारे पास। फेशियल लॉक मिलता है, इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है और 3750 mAh की बैटरी है। जियो फ़ोन के ऑफर के साथ आता है, जियो सिम के, और मेड फॉर इंडिया प्रोडक्ट है ये। तो देख लीजिए उस तरीके से बॉक्स है। पीछे की तरफ जिस पर आपको MRP मिलेगी 14,099 रुपये, लेकिन ये आपको 13,500 या 13,000 रुपये में मिल जाएगा। तो चलिए खोल लेते हैं अपने बॉक्स को और देख लेते हैं अपने डिवाइस की क्वालिटी। तो मैंने सील कट कर ली है। तो बॉक्स खोलते ही सबसे ऊपर हमारा डिवाइस रखा हुआ कुछ इस तरीके से देख लीजिए। तो इसमें मैं इसको बाहर निकालता हूँ। तो देख लीजिए क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा लग रहा है। पीछे आपको वही सेम डिज़ाइन मिलेगा जो टेक्नो अपने रिसेंटली फ़ोनों में देता हुआ आ रहा है। तो चलिए इसे बूटअप कर लेता हूँ मैं जल्दी से। चलिए जब तक ये ऑन होता है तब तक देख लेते हैं बॉक्स के अंदर कुछ कंटेंट। तो कुछ ये स्कैनर है इसके साथ, EMI नंबर्स वगैरह। तो चलिए इसे निकालता हूँ ऊपर से एक बार। तो निकाल ले मैंने। तो इसके साथ आप देख सकते हो बैक पैनल आता है, इसके साथ भी आपको ट्रांसपेरेंट वाला कवर दिया है, ट्रांसपेरेंट कुछ इस तरीके से। एक बार कैमरा सेट करता हूँ गाइस। तो कुछ तरीके से आपको मिलता है, देख लीजिए, वाइट कलर के अंदर। तो चलिए मैं इसको एक बार लगा के दिखा देता हूँ आपको फ़ोन के अंदर किस तरह की क्वालिटी प्रोवाइड की कंपनी ने। अगर कंपनी दे रही है तो क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छी दे रही होगी, और फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे। तो थोड़ा टाइट है, थोड़ा स्टार्टिंग में आपको थोड़ा टाइट लगेगा। नीचे की तरफ आपको देख लीजिए कुछ तरीके से सपोर्ट भी मिल जाएगा इसमें, और काफ़ी अच्छा है हमारे फ़ोन के लिए बैक कवर कंपनियाँ दे रही है, क्योंकि जो हमारे कैमरे की लेंस है अगर हम सरफेस पर रखें तो उस पर स्क्रैच वगैरह आ जाते हैं आसानी से, तो इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है। देख लीजिए कुछ इस तरीके से आपको बैक पैनल को भी प्रोटेक्ट करेगा। ये आपको इसके साथ टेक्नो की तरफ से पेपर वर्क मिल जाता है, और 13 महीने की आपको इसके अंदर वारंटी मिल जाती है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। तो बॉक्स के अंदर देख लीजिए कुछ तरीके से माइक्रो टू माइक्रो USB की केबल मिल जाती है आपको वाइट कलर के अंदर, Type-C नहीं मिलती इसमें। उसी के साथ देख लीजिए जो वॉल चार्जर उसकी रेटिंग चेक कर लेते हैं। तो जो वॉल चार्जर की रेटिंग है 5 वाट 1.2 एम्पेयर है, नॉर्मल चार्जर है, फास्ट चार्जर नहीं है। 3750 mAh के लिए काफ़ी है, मोर देन इनफ है। उसके साथ आपको सिम इंजेक्शन पिन मिल जाती है उस तरीके से, देख लीजिए, काफ़ी छोटी सी है। तो चलिए अभी के लिए इसे रखते हैं साइड में। तो चलिए मैं इसके ऊपर से कवर निकाल देता हूँ। तो मैंने निकाल दिया और मैं जल्दी से इसको सेटअप कर लेता हूँ फ़ोन को, फेशियल लॉक वगैरह भी और फिंगरप्रिंट भी। जल्दी से मैं इसको सेटअप करता हूँ। तो फेस आईडी हम इसमें ऐड करते हैं अपनी, कितना जल्दी एक्यूरेट ऐड करता है वो भी हम चेक करते हैं। चलिए तो देख लीजिए फेस को मेरे को इसके पास लाना पड़ेगा। तो काफ़ी जल्दी इसने मेरा फेस डिटेक्ट कर लिया गाइस, देख लीजिए, काफ़ी फास्ट है इसका फेस आईडी। तो चलिए फेशियल लॉक भी, आई मीन फिंगरप्रिंट सेंसर भी चेक कर लेते हैं। तो वैसे मैंने फिंगर लगाया तो वाइब्रेशन सा फील दिया, और काफ़ी अच्छे तरीके से मेरी स्कैन कर रहा है फिंगर ये, और काफ़ी जल्दी इसने ऐड कर ली मेरी फिंगर, देख लीजिए। तो दोनों मैंने सिक्योरिटी जो आते हैं इसके अंदर, फेशियल लॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर, दोनों मैंने ऐड कर दिया है। तो कंट्री चूज़ कर देते हैं जल्दी से। तो चलिए फाइनली हमारा फ़ोन स्टार्ट हो गया है। तो देख लीजिए हमारा फ़ोन स्टार्ट हो गया गाइस। तो कुछ इस तरीके से आपको IPS LCD डिस्प्ले मिल जाती है, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, 6.2 इंच की। देख लीजिए साइड एंगल से भी काफ़ी आपको ईजिली दिख जाएगी। ज़्यादा चीप क्वालिटी की डिस्प्ले कंपनी ने यूज़ नहीं की है, काफ़ी अच्छी डिस्प्ले यूज़ की है कंपनी ने। देख लीजिए क्लैरिटी वाइज और लुक वाइज काफ़ी अच्छी लग रही है। इन हैंड फील काफ़ी अच्छा लग रहा है फ़ोन का। डिज़ाइन 6.2 इंच का डिज़ाइन मिलता है आपको अंदर। आगे की तरफ आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है विद फ्लैश लाइट के साथ, देख लीजिए, और आपको नॉच डिस्प्ले मिलती है। 6.2 इंच की IPS LCD डिस्प्ले मिल जाती है आपको अंदर HD+। नीचे आपको बटन्स नहीं मिलते, इन स्क्रीन बटन मिलते हैं, देखते हैं, देख लीजिए इन स्क्रीन बटन 9:9 वाली डिस्प्ले मिलती है आपको इसके अंदर, काफ़ी अच्छी लग रही है। जो साइड में आप देखोगे तो इसमें सिम ट्रे दी हुई है। चलिए इसमें खोलते हैं। हाइब्रिड सिम ट्रे नहीं है इसके अंदर गाइस। तो इसके अंदर मुझे मिलती है, आप लगा सकते हो 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड लगाकर इसकी स्टोरेज 256 GB तक बढ़ा सकते हो। उसी के साथ देख लीजिए कुछ ज़्यादा डिटेल्स नहीं है। ऊपर की तरफ भी आपको खाली मिलेगा। फ़ोन के लेफ्ट साइड में आप नहीं पावर बटन्स के साथ वॉल्यूम रोकर्स का बटन दिया हुआ है। उसके साथ नीचे चार्जिंग पॉइंट 3.5 mm का जैक और स्पीकर और माइक मिल जाता है, देख लीजिए कुछ इस तरीके से। तो ये था इन हैंड फील। पीछे की तरफ आपको मिल जाएगा 13+5 का ड्यूल कैमरा सेटअप दिया हुआ है, और फेस LED फ्लैश दी हुई है।
फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पर प्लेस किया हुआ है, देख लीजिए। तो पीछे का जो पैनल मिलता है आपको, इसमें जो फाइबर ग्लास बॉडी मिलती है जिसकी वजह से काफ़ी हल्का हो गया फ़ोन। तो वैसे ये अभी निकाल नहीं सकता क्योंकि ये रिव्यू यूनिट नहीं है, तो उसके लिए सॉरी। तो मैं बस आपको इसके अंदर एक अनबॉक्सिंग दिखा रहा हूँ इस फ़ोन की। तो देख लीजिए। चलिए फेस अनलॉक देखते हैं पहले कितना एक्यूरेट है। तो देखिए फेस इसके सामने लाते ही काफ़ी जल्दी डिटेक्ट कर रहा है। जैसी मेरी आइज़ इसके कैमरे से डिटेक्ट होती है वैसे ही बहुत जल्दी ये अपने आप को अनलॉक कर लेता है। देख लीजिए काफ़ी फास्ट है इसका फेस अनलॉक। तो जैसे मैंने लाया इसके पास, देखिए डिटेक्ट कर दिया। मैं अभी साइड में देख रहा हूँ और साइड इसके फेस लाते ही देख लीजिए एकदम डिटेक्ट कर देता है। तो काफ़ी फास्ट है गाइस, देख लीजिए आपको डिस्प्ले में दिख रहा ही होगा। तो चलिए फिंगरप्रिंट सेंसर भी चेक करते हैं। तो फिंगरप्रिंट भी काफ़ी फास्ट है गाइस, देखिए टैप करते ही फिंगरप्रिंट पर ईजिली हमारी स्क्रीन अनलॉक हो जाती है। ये देखिए, ये टैप किया और एक बैकअप हो गई। तो देख लीजिए काफ़ी फास्ट है, इसलिए मैं आपको बार बार करके दिखा रहा हूँ क्यों कहीं कोई स्लो मोशन या वगैरह कुछ ना हो, क्योंकि ग्राफिक की वजह से थोड़ा स्लो हो जाता है फ़ोन। लेकिन इसके अंदर आपको ग्राफिक नहीं मिलते ज़्यादा, इसकी वजह से काफ़ी इजीली बैकअप हो जाता है हमारे फ़ोन। तो देखिए फेस अनलॉक दोबारा देख लीजिए आप कुछ इस तरीके से। तो काफ़ी फास्ट है गाइस, काफ़ी अच्छा लगा। तो चलिए स्टोरेज वगैरह मैं चेक कर लेता हूँ। जो हमारे पास वेरिएंट है 4 GB और 64 GB रोम वाला वेरिएंट है। इसमें जो आउट ऑफ द बॉक्स आपको ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है और भी मिल जाता है, देख लीजिए 8.1 कुछ इस तरीके से। और जो हमें प्रोसेसर मिल जाता है मीडियाटेक का Helio P22 वाला प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वाड कोर प्रोसेसिंग के साथ आता है। रैम की स्टोरेज देख लीजिए कुछ तरीके 4 GB में से आपको 2.5 GB से ऊपर थोड़ी मिल जाती है और 64 में से 55 GB रोम आपको फ्री मिलती है इसके अंदर। तो क्वालिटी वाइज और इंटरफेस काफ़ी अच्छा लग रहा है फ़ोन का डिज़ाइन, और काफ़ी लाइट वेट है गाइस। ऐसा लग रहा है जो बैटरी नहीं है इसके अंदर, लेकिन काफ़ी लाइट वेट है रियली में, क्योंकि प्लास्टिक बॉडी के थोड़ी अच्छी प्लास्टिक बॉडी इसमें यूज़ की गई है, जिस वजह से काफ़ी हल्का हो गया फ़ोन। और देख लीजिए कुछ तरीके से आपको ऊपर का डिज़ाइन मिल जाता है। तो डिज़ाइन वाइज और क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा फ़ोन है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है फ़ोन का डिज़ाइन। तो चलिए इसका कैमरा भी चेक कर लेते हैं। जिसका बैक कैमरा 13+5 का ड्यूल कैमरा सेटअप दिया हुआ है कंपनी ने। तो मैं कुछ फ़ोटोज़ क्लिक कर लेता हूँ इंडोर में और आपको दिखाता हूँ फिर स्क्रीन पर किस तरह की क्वालिटी दी है इसके कैमरे ने। तो देख लीजिए शार्पनेस कुछ तरीके से आपको मिल जाएगी। तो ये कुछ फ़ोटोज़ है जो मैंने क्लिक करके लाया हूँ, देख लीजिए। तो यही मेरे पास ऑब्जेक्ट रहते हैं, तो मैं इन्हीं की पिक्चर एक बार आपको क्लिक करके दिखाता रहता हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी कोई अवेलेबल नहीं होता। तो आप इससे बस एक आइडिया हो जाता है आपको कि किस तरीके का कैमरा है इस फ़ोन का। तो देख लीजिए Lenovo काफ़ी अच्छा दिख रहा है, नीचे पीछे लिखा हुआ मेरे माउस पर, और काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस दी है इसने क्लैरिटी के साथ। तो वाइट सरफेस है तो उस वजह से थोड़ा सा आपको और अच्छा दिख रहा होगा, लेकिन रियली में कैमरा काफ़ी अच्छा है गाइस इसका। तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको मिलेगा, काफ़ी ब्राइटनेस और शार्पनेस काफ़ी अच्छी है। तो देख लीजिए जूम कैपेबिलिटी भी आप देखिए, तो काफ़ी अच्छी कैपेबिलिटी दे रहा है जूम कैपेबिलिटी और क्लैरिटी के साथ। कूलर है। तो चलिए फिर फ्रंट कैमरा में आपको इसमें चेक कराता हूँ। जिसका फ्रंट कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल का है, विद LED फ्लैश के साथ आता है। तो ये ब्यूटी मोड वगैरह सब आपको दिया हुआ है, पैरानोमा बॉक्स इफेक्ट वगैरह। तो चलिए मैंने पिक्चर क्लिक कर ली है। तो देखिए इसके हिसाब से काफ़ी शार्प पिक्चर क्लिक की इंडोर में। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है गाइस। और अगर आपको कोई भी इससे सवाल या जवाब हो इस फ़ोन के बारे में तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो चलिए गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।